Hello students, good morning to all. I hope that you all are safe at your homes and taking all kinds of precautions and fighting against COVID-19. In the last class, we discussed about the model should and may. This is also the class for both the mediums. That's why I will use Hindi as well as English communication for the comforts of the students. Last class में हमने study किया था what is the use of should, what is the use of may. Now we are moving ahead. अब हम आगे बढ़ रहे हैं. Now today we are going to discuss use of can. What is the use of can? Where we use can? Especially use for ability. Whether the mental ability or physical ability, capacity, power, strength, etc. Especially in present tense for showing ability, capacity, power, strength, we use can. Present tense में जब आप mental ability को, physical ability को, capacity, it means क्षमता, power, strength, ताकत, बल, इनको represent करेंगे, that time you will take the help of can. Clear? For example, I can lift this box. It means मैं इस box को lift कर सकता हूँ, उठा सकता हूँ. Clear? It is my physical ability. ये मेरी physical ability है. The sentence is showing physical ability. For example, I can speak English very well. It is my mental ability. I can solve this question in 10 minutes. It is my mental ability. Clear? Capacity. For example, 20 students can sit in this room. इस room में 20 students बैठ सकते हैं. This is the capacity of the particular room. ये इस particular room की capacity है. Power, strength. Both the words are related to ability. All the words are similar to one another. Clear? In the present tense. For showing ability, capacity, power, strength, we use can. Okay, now the second use of can, informal permission. In the last class we discussed, last class में हमने discuss किया था कि when we are asking formal permission, जब हम formal way में permission मांगते हैं, we use their name. For example, may I come in, ma'am? May I come in, sir? But for informal, informal especially, जहाँ किसी प्रकार की formalities की requirement नहीं है, जरूरत नहीं है. For example, आप अपने friend से कोई चीज मांग रहे हैं, कोई permission मांग रहे हैं. That is the example of informal permission. आप family members से, घरवालों से किसी प्रकार का कोई permission मांग रहे हैं. That is the example of informal permission. For example, you are asking your friend, can I use your pen? क्या मैं तुम्हारा pen use कर सकती हूँ? That is the example of informal permission. But जब आप अपने teacher से pen मांग रहे हैं, you cannot use their pen. That time you will use me. May I use your pen, ma'am? May I use your pen, sir? Okay? We have discussed two use of can. Can is especially used in present tense. When the sentence is asked in the board exam, definitely there will be an indication for the sentence whether relates to present or past. Clear? Now we are moving ahead. अब हम दूसरे मॉडल की ओर आगे जा रहे हैं. Use of must. Must. Compulsion. Compulsion means compulsory. Necessity, necessary, obligation, obligatory, strong possibility and strong advice. Strong advice last class में भी हमने discuss किया था. Strong advice के लिए must या must not का use होता है. हमने example दिया था, you are the heart patient, you must not run fast, your lungs have become very weak, you must give up smoking. Compulsory, compulsory it means वो work जिसको मस्त लिखा हुआ है कि आपको ये वर्क करना ही है, अदरवाइज उसके पीछे कोई पनिशमेंट
या कोई पेनल्टी छुपा हुआ है तो वो मस्ट का एग्जांपल है. ऑल द स्टूडेंट्स मस्ट फॉलो द रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ द स्कूल. ऑल द स्टूडेंट्स मस्ट डिपॉजिट द फीस. ओके, दैट इज कंपलसरी फॉर एवरीवन. क्लियर? नाउ स्ट्रांग पॉसिबिलिटी. व्हाट इज स्ट्रांग पॉसिबिलिटी? नेसेसिटी एंड ऑब्लिगेशन बोथ आर रिलेटेड टू कंपलसरी. कंपलसरी अनिवार्य, नेसेसिटी नेसेसरी जरूरी, ऑब्लिगेशन बाध्यता. फॉर एग्जांपल वी मस्ट वर्क हार्ड टू गेट 2 marks. दैट इज कंपलसरी फॉर अस, दैट इज नेसेसरी फॉर अस, दैट इज ऑब्लिगेटरी फॉर अस. अगर आप अच्छे मार्क्स गेन करना चाहते हैं तो आपको हार्ड वर्क करना ही होगा. नाउ स्ट्रांग पॉसिबिलिटी. व्हाट इज स्ट्रांग पॉसिबिलिटी? 99% श्योर. जब आप 99% श्योर है कि ऐसा तो होगा ही, इस पे किस चीज का डाउट है, तो डेफिनेटली वो एग्जांपल है स्ट्रांग पॉसिबिलिटी का. फॉर एग्जांपल ही हैज 3 cars, ही मस्ट बी अ रिच मैन. उसके पास 3 cars है, डेफिनेटली वो एक रिच पर्सन है. इसमें हम 99.9% श्योर है कि ऐसा तो होगा ही. अनदर एग्जांपल फॉर द स्टूडेंट, फॉर एग्जांपल सुमन हैज टॉप द बोर्ड मेरिट. सुमन ने बोर्ड मेरिट को टॉप किया है. शी मस्ट बी एन इंटेलिजेंट गर्ल. वो एक डेफिनेटली इंटेलिजेंट गर्ल होगी. इसका पॉसिबिलिटी 99% श्योर है, सर्टेन. क्लियर? नाउ स्ट्रांग एडवाइस हमने पहले पढ़ लिया है. फॉर एग्जांपल ही मस्ट, यस यू हैव टीवी, यू मस्ट नॉट स्मोक. क्लियर? दिस इज द एग्जांपल ऑफ स्ट्रांग एडवाइस. नाउ वी आर मूविंग अहेड. यूज ऑफ मस्ट नॉट. मस्ट नॉट स्पेशली यूज फॉर प्रोहिबिशन. प्रोहिबिशन मींस जिस वर्क को करने के लिए मना है, और अगर आप उस वर्क को कर रहे हैं तो डेफिनेटली उसके पीछे कोई पेनल्टी या पनिशमेंट है. दैट वर्क इज रिलेटेड टू मस्ट नॉट. फॉर एग्जांपल एट द पेट्रोल पंप यू हैव सीन. पेट्रोल पंप पर आपने देखा होगा वहां एक सिगरेट के सिंबल के साथ क्रॉस लगा हुआ है. नीचे लिखा हुआ प्रोहिबिटेड बिकॉज स्मोकिंग सिगरेट इज प्रोहिबिटेड देयर. व्हाट इज द एग्जांपल फॉर द स्टूडेंट? वी मस्ट नॉट स्मोक एट द पेट्रोल पंप. दिस इज प्रोहिबिटेड देयर. ये वहां मना है. वी मस्ट नॉट ड्रिंक एट द पब्लिक प्लेसेस. वी मस्ट नॉट ड्रिंक एंड ड्राइव. वी मस्ट नॉट वायलेट द ट्रैफिक रूल. वायलेट मींस स्पेशली तोड़ना. क्लियर? नाउ टुडे वी हैव डिस्कस द यूज ऑफ कैन. हमने कैन के यूज को डिस्कस किया. यूज ऑफ मस्ट, मस्ट के यूज को डिस्कस किया. मस्ट नॉट के. स्टूडेंट्स विल कीप इन द माइंड एबिलिटी कैपेसिटी पावर स्ट्रेंथ इन प्रेजेंट. कैन इन फॉर्म ऑफ परमिशन. कैन कंपलसरी नेसेसरी ऑब्लिगेटरी मस्ट. क्लियर? स्ट्रांग एडवाइस मस्ट और मस्ट नॉट. स्ट्रांग पॉसिबिलिटी मस्ट और मस्ट नॉट. एंड यूज ऑफ मस्ट नॉट स्पेशली इन द रेफरेंस ऑफ प्रोहिबिशन. आई होप दैट ऑल ऑफ यू हैव गॉट माय पॉइंट. दैट्स ऑल.